खड़ा करके पहुंच चल आप वहाँ पे कितने जान मिलता है इन्हों ऐसे चेक कर इन्हों उधर वाला हाँ वो बोला मैंने पता नहीं कि कितने कपड़ा चाहिए नाम ला दो कॉल कर हाँ तो बढ़िया उत्तर देता है और भी थल्ले उत्तर आया हाँ ठीक है पीस की फर्क आ रहा है थोड़ा सा भी धक्का मारेगा हाँ ठीक है देखा कहीं अड़ रहा है ऊपर वाली ऊपर कहीं अड़ रहा है बड़ी थी और आ रही वाइट शीट में वही होगी बाकी जोड़ेगा चलो बोल अगर ना जोड़ लिखे जोड़ा मेरे से कैरेक्टर फिट बनाऊंगे जैसे जोड़ा हुआ ना अरे बैठे नहीं तो बैठूंगा ना ये भी बैठा नहीं है जैसे बैठेगा तो लेवल में आ जाएगा लेवल में आ जाएगा वैसे एक ही ऊपर एक्स्ट्रा फेंक देंगे फिर एक्स्ट्रा बड़ा मस्त लग रही है जाली आप लोग जाने के लिए तैयार हो जाइए हमारे कहाँ घर क्या बनाओ यार बनाने